दोस्तों क्या किस सच चीज में के ये पास ऐसा कैलेंडर 3D है कैलेंडर दोस्तों, है कमेंट जिससे में आप जरूर कैलेंडर को बताना। हटाओगे तो इसके नीचे एक घर बनता चला जाएगा। लेकिन इस बंदे को इस वीडियो पर जरा भी यकीन नहीं होता, मैंने तो तब ऐसा यह भी कैलेंडर इसे देखा ट्राई भी करने नहीं। की सोचता है और सेम 3D कैलेंडर को ऑन ऑर्डर कर देता है। पार्सल आने के बाद ये उसकी अनबॉक्सिंग करके कैलेंडर को हटाने लगता है। दोस्तों क्या इस कैलेंडर में घर बन पाएगा या नहीं, लेकिन इसे देखने से पहले एक तरफ है माँ और दूसरी तरफ है पैसा। आप दोनों में से क्या पसंद करोगे? मेरी तरह माँ को पसंद करने वाले लोग ही इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। और देखो इस तरह से वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करके रीमिक्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करके